ये देखो दोस्तों 8 दिन की बछिया। पार्वती ओहो उड़ाना उड़ान। अभी तो दूध पी लियो ना बहुत, चल पचा ले दूध। लात फटका रहे पीछा की देख, ऐसी जोर से फोटो तो फोटा मुट्ठी और मैं के पीछे पीछे डोल ले। देख आय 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 इसका भी हमने दूध निकाला है। मिल्किंग भी इसकी दिखाएंगे आपको जल्दी। हाँ ये बात बस। इनको अच्छा लगता है जब आप इनको ऐसे चलाते हो, बहुत ही पसंद है। देखो जितना प्यार करोगे उतना प्यार आपको देंगे। की गाय है इसकी देसी बछिया। आजा बहुत दूध पी लिया तूने। हाँ आए हाँ आजा आजा बस हो गया तेरा, घूम ली बस। अपनी माँ से मेल कर ले अभी।